को ओदा होनी चलो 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 नहीं मामा धन आस घर आस काकू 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 हाय फ्रेंड्स नमस्कार एंड वेलकम बैक टू ए न्यू ब्लॉग। तो आज आमर हूँ चतुर्थ रज बसुमती स्नान। तो केते बढ़िया से बसुमती स्नान आज करदे मैंने भगवान के तरफ फ्री होगला। आम माँ झी ये माने आषाढ़ माने वर्षा ऋतुर फास्ट वर्षा। तो आम माँ झी टे आसी भिजुचु कौन हो सी कथा करदबुनि ना निज मुंडे लगा ले दो ना भाई गोटे कुरकुरी खुआई देलु दोन हाथ दे सु खुआई देव ते भाई की खुआई दियो। हाँ भाई की टिके खुआई दियो आ भाई को जा डाचुची आ पाखु आसी खुआ भाई भाई आगु एडी से दूर जातिला बाय बाय तो कांदी पूरा गड़िला दुनिया से बहुत खुशी घर को जाऊँगी बोली सी एक्चुअली जाकि आई घरे थिला माने माँ मो घरे थिला। तो तार ता बाबा और मामा कथा अधिक मन पड़े लगी घर को जी बोली बस कांदुला ना भाई पलैला चाहिए ना भाई पलैला जीबू खाइबा एठी एठू एठू आण तुम फेवरेट। हाँ बाहर नहीं पकेब धना कौन खाऊच किछि खाऊना आ सेटा किए खाऊचे नाई पड़िबो पड़िबो ओदा ହେଇଛି। वर्षा है सब ओदा है धन लो चाची भारी घर को जा घर को जा चलो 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 घर को दियो दियो मत से दियो ना ना से सुनना झरा आज पाग एत दिन पर बहुत बढ़िया रही काकू हनु कहीं ओली पड़छ बहुत बढ़िया पाग दे ठंडा लगुच खाली शोवा पाग रजर लास्ट दिन फाइनाली बहुत भल पाग देला कांदी गड़िला धन सी किए मामू धन मामू हेलो कर दो हेलो कर दे हेलो कर दे नाची के घोड़ा हो ये घोड़ा है ना पिठी रे बस पछ बस से जानिनी तांकर
कौन गेल हो गेल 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 बापा पाखे गेल धन धन बापा टी खुआईदेल धन बापा टी खुआई दियो निया निया पापा टी खुआई दियो पापा टी खुआई दियो से निजे खाइब आग मामा झुलुच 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 मामा मामा गुड इवनिंग समस्त को तो बर्तमान हूँ बाजिगला 6:30 ना 7टा टाइम पाखी गला तो किचन को आसी बर्तमान बोर चाह बन दे सारे आउ सार छाड़ी कॉफी पीवा को वर्षा पाग जेहतु होती कॉफी तो एमती सी पिंदी बट ब्लैक कॉफी टे बसी कॉफी तो कॉफी फटाफट कर दूसरी आप बो ये आंब सारा एमती करते तो दी परस अलरेडी हो सारी तो कंटिन्यू दिया चलती तो ये जेहतु वर्षा होती गैस उपर रखा ये रखाई ये तो गोटे न्यू कॉफी आनी बाबू कैंटीन रु ये बाबू बर्थडे मुझे गिफ्ट देते छाजी कॉफी आज वीडियो को ये एंड कर निश्चिंत भाव आप भल लगी तो प्लीज़ गोटे लाइक करके जी आ नुआ चैनल को सब्सक्राइब करके जी तो थैंक यू फॉर वाचिंग।